Hey, what's up guys, कुशाल here and once again welcome back to the channel guys, welcome back to another interesting video। और लास्ट वाले वीडियो में हमने बिल्ड किया था एक 40,000 का गेमिंग पीसी जहाँ पे मैंने यूज़ किया था Ryzen 3 का 1200 और साथ ही साथ उसको पेयर किया था GTX 1660 के साथ। काफ़ी सारे लोगों को ये जो बिल्ड है वो काफ़ी पसंद आया था, काफ़ी सारे लोगों को पसंद नहीं आया था। वो लोग पूछ रहे थे कि बॉटलनेक करेगा या नहीं, और कुछ लोग तो डायरेक्टली बोल ही रहे थे कि बॉटलनेक करेगा। बट वो वाला पीसी को मैंने कुछ ऐसा समझ के बिल्ड किया था कि ताकि आपको एनी टाइम सून आपका जो ग्राफिक कार्ड है वो अपग्रेड करना ना पड़े, क्योंकि जल्दी जल्दी ग्राफिक कार्ड को अपग्रेड करना जो है एक बहुत ही बड़ा डील होता है। हम लोग जो है जल्दी ग्राफिक कार्ड तो खरीद नहीं सकते हैं ना, क्योंकि वो बहुत महंगे आते हैं। तो सिर्फ और सिर्फ इसलिए मैंने वो वाला बिल्ड में 1660 को यूज़ किया था रादर देन यूजिंग 570 और या फिर GTX 1650 तो छोड़ दो, 570 यूज़ नहीं किया था वो वाला वीडियो में। एनीवे अगर आपको वो वाला वीडियो देखना है तो मैं ऊपर एक कार्ड डाल दूंगा, वहाँ से जाके आप डायरेक्टली देख सकते हो। तो आज की वीडियो में हम लोग वापस से बिल्ड करने वाले गेमिंग पीसी, और दिस टाइम गाइज हमारा जो बजट है वो है 50,000 रुपीज़। जो लोग 50,000 के रेंज में पीसी बिल्ड करना चाहते हो उन लोगों के लिए ये वाला वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज की वीडियो में हम लोग एक ऐसा गेमिंग पीसी बिल्ड करने वाले हैं जहाँ पे आपको परफॉर्मेंस में कोई दिक्कत नहीं आने वाली, जो बॉटलनेक इशू है उसमें भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। हम लोग एक बैलेंस पीसी बिल्ड करने वाले हैं जहाँ पे आपको एकदम बेस्ट परफॉर्मेंस मिले, ग्राफिक कार्ड भी बॉटलनेक ना हो और जो CPU है वो भी बॉटलनेक ना हो। और गाइस ये वाला बिल्ड जो है आपको इंश्योर करता है कि आपको 1080p में अल्ट्रा टू वेरी हाई सेटिंग्स में आपको 60 FPS, 70 FPS, इवन 80 FPS तक का देखने को मिल सकता है। सो वीडियो को पूरा तक देखना गाइस, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर आपको एक्चुअली में ये वाला वीडियो पसंद आता है आगे भी और आप ऐसे वीडियोस देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। और गाइस अगर आपका कोई भी क्वेश्चन और क्वेरीज हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, या फिर मुझे आप इंस्टाग्राम में टेक्स्ट कर सकते हो, मैं वहाँ पे हमेशा ऑनलाइन रहता हूँ तो आपको और भी अच्छी तरीके से हेल्प कर पाऊंगा। एनीवे ट्राई करना वीडियो को एंड तक देखने का, एंड होल्ड योर हॉर्सेस एंड लेट्स गो। अभी 50,000 रुपीज़ जो बहुत ही बिग डील हुआ था, तो इसलिए मैंने आपके लिए बहुत अच्छे अच्छे पार्ट्स चूज़ किए, मतलब कि एकदम ऑप्टिमल या फिर ऑप्टिमाइज्ड पार्ट्स चूज़ किया है इस पीसी बिल्ड के लिए। तो शुरुआत करते हैं हमारे प्रोसेसर से। तो प्रोसेसर में हमने यहाँ पे चूज़ किया है इंटेल का i5-9400F। ये वाला जो प्रोसेसर है ये मार्केट में नया आया है, इंटेल का 9th जनरेशन का एकदम बजट फ्रेंडली प्रोसेसर है। ये आपको मिल सकता है अमेजोन में 11,799 रुपीज़ का, और अगर आप ऑफलाइन से परचेस करोगे तो शायद से ये आपको 11,000 या फिर 10,000 तक का देखने को मिल जाए। और गाइज इस प्राइस रेंज में ये वाला प्रोसेसर जो है बहुत ही कमाल का प्रोसेसर है। इंटेल अभी तक क्या करता था, अभी तक इंटेल जो है अपना जो प्रोसेसर है उसमें आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक डाल के सेल करता था, तो इसमें जो आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स तो नहीं मिलेंगे, इसलिए जो इसका प्राइस है वो एकदम से कट डाउन कर दिया गया है, जो कि मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा, क्योंकि अगर आप कोई गेमिंग पीसी बिल्ड करना चाहते हो तो वहाँ पे आप ग्राफिक कार्ड तो ज़रूर से लगाओगे, तो इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स का क्या फ़ायदा है वैसे भी। और ये वाला प्रोसेसर जो आपको सिमिलर परफॉर्मेंस देगा इंटेल का 8400 i5-8400 के जितना, तो 11,000 के रेंज में ये वाला प्रोसेसर जो है काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। इसमें आपको 6 कोर मिल जाता है, 6 थ्रेड्स मिल जाता है। तो बेसिकली हमने इस बिल्ड के लिए जो ग्राफिक कार्ड चूज़ किया है उसके साथ ये वाला जो प्रोसेसर है वो अच्छे तरीके से ऐसे मैच हो जाएगा और आपको एक बैलेंस परफॉर्मेंस देगा। अभी मदरबोर्ड की बात करें तो जैसे कि ये एक बजट गेमिंग बिल्ड है, तो यहाँ पे आप ऐसे RGB वाला मदरबोर्ड एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो, ऐसे ज़्यादा पोर्ट्स वाला मदरबोर्ड एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो। और अगर आप ज़्यादा पोर्ट्स वाला ज़्यादा चिपसेट वाला जो मदरबोर्ड है उसको ले भी लेते हो तो वहाँ पे आपको FPS में कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, वहाँ पे आपको लुक्स में ऑब्वियसली डिफरेंस देखने को मिलेगा, बट वहाँ पे जो है परफॉर्मेंस में कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। सो दैट लिटरली मेक नो सेंस। तो जैसे कि ये हमारा एक बजट गेमिंग पीसी बिल्ड है, तो इसलिए हमने यहाँ पे मदरबोर्ड में चूज़ किया है आसूस का आसूस प्राइम H310ME, जो कि काफ़ी अच्छा मदरबोर्ड है इस प्राइस रेंज में। ये आपको मिल सकता है 4,500 रुपीज़ का ऑनलाइन में, और अगर आप ऑफलाइन में परचेस करने जाते हो तो ये आपको शायद से 4,200 तक का भी देखने को मिल जाए। इसमें आपको एक M2 का स्लॉट मिल जाता है, 2 रैम स्लॉट मिल जाता है, एक ग्राफिक का स्लॉट मिल जाता है, पीछे आपको 2 USB 3.0 पोर्ट्स मिल जाते हैं, और थोड़ा बहुत यहाँ पे LED लाइट स्ट्रेल भी देखने को मिल जाता है आपका जो इथरनेट पोर्ट है वहाँ पे। तो काफ़ी अच्छा एक मदरबोर्ड है। ये आपका इंटेल का 9th जनरेशन को अच्छी तरीके से सपोर्ट करता है, और इसमें आपको PCI Express 3.0 स्लॉट भी मिल जाता है, तो वहाँ पे भी आपको कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा। और वैसे भी अगर आप सोच रहे हो कि भाई 50,000 का पीसी बिल्ड बना रहा हूँ तो एक अच्छा खासा मदरबोर्ड ले लिया जाए, या फिर उसमें शायद से आपको ज़्यादा पोर्ट्स जो आपको सेटिस्फाई करता है कि भाई इसमें 4 रैम का स्लॉट है, 2 या फिर 3 ग्राफिक कार्ड का स्लॉट है, बट क्या फ़ायदा है। अगर आप एक बजट गेमिंग पीसी बिल्ड बना रहे हो तो वहाँ पे मुझे नहीं लगता कि आप जो है चारों रैम का स्लॉट को जो है भर के रख सकते हो, या फिर दोनों के दोनों ग्राफिक कार्ड स्लॉट को जो है फुल करके रख सकते हो। तो इन दी एंड आपका जो मदरबोर्ड का पोर्ट्स है वैसे बेकार ही जाएंगे। तो इसलिए मेरे हिसाब से अगर आप एक बजट गेमिंग पीसी बिल्ड कर रहे हो तो यहाँ पे आपको एक बजट मदरबोर्ड के साथ ही जाना चाहिए।
अभी रैम की बात करें तो रैम जो है इस बिल्ड के लिए हमने चूज किया कॉर्सर का 8GB वेंजेंस रैम, जिसका स्पीड है 3000 मेगाहर्ट्ज। एंड ट्रस्ट मी गाइस, अभी के मार्केट में ये वाला जो रैम है बहुत ही बेहतरीन रैम है। ये आपको मिल सकता है ओनली 3200 रुपीज का अमेजोन में। एंड ये वाला जो रैम है अभी के मार्केट में एकदम सबसे सस्ता रैम है, मतलब 3000 mAh का एकदम सस्ता रैम है। और हमारे बिल्ड के लिए भी ये वाला रैम जो है काफी बढ़िया रहेगा। हार्ड डिस्क की बात करें तो हार्ड डिस्क में हम लोग जो है यहाँ पे ज़्यादा पैसे खर्च करने नहीं वाले, इसलिए हमने यहाँ पे हार्ड डिस्क में चूज़ किया है एक 1TB का सीक्रेट वाला हार्ड ड्राइव, जो कि आपको मिल सकता है ऑनलाइन में 3100 रुपीज़ में। और अगर आप इसका ऑफलाइन में परचेस करते हो तो वहाँ पे आपको शायद से 2900 तक का देखने को मिल जाए। तो फिलहाल इस बिल्ड के लिए सीक्रेट का 1TB का हार्ड ड्राइव जो है बहुत ही बढ़िया रहेगा। अभी SSD की बात करें तो हमने यहाँ पे कोई SSD चूज़ नहीं करा है, क्योंकि गाइस पैसा नहीं था, मजाक कर रहा हूँ। यहाँ पे हमने SSD में चूज़ किया है एक M2 SSD मैंने यहाँ पे चूज़ किया है, क्योंकि आपके मदरबोर्ड में एक M2 स्लॉट है, तो आप इसको यूज़ नहीं करोगे तो कैसे चलेगा वैसे भी। तो यहाँ पे मैं रेकमेंड करूँगा कि SSD परचेस करने से अच्छा कि आप एक M2 परचेस कर लो, दोनों ही सेम प्राइस में आता है। यहाँ पे मैंने चूज़ किया WD का ग्रीन एडिशन वाला M.2 240GB वाला ऑफकोर्स, और इसका जो प्राइस है फिलहाल के मार्केट में वो है 2400 रुपीज़, तो काफ़ी अच्छा डील है। और गाइस M2 यूज़ करने का और भी फ़ायदा है, जैसे कि आपके पास अगर ज़्यादा हार्ड ड्राइव्स है तो यहाँ पे जो पावर सप्लाई उसमें सिर्फ और सिर्फ 4 ही SATA पोर्ट्स होते हैं। तो अगर आपके पास चारों के चारों जो हार्ड ड्राइव्स है तो आप जो है SATA पोर्ट्स का ऐसे यूटिलाइज कर सकते हो, और आपका जो SSD है वो M2 में माउंट करा रहेगा, तो काफ़ी अच्छी बात हो जाता है। और वैसे भी आपके मदरबोर्ड में जब सॉकेट दिया गया है तो उसको आप क्यों यूज़ नहीं करोगे। अभी फाइनली आ जाते हैं ग्राफिक कार्ड पे। तो ग्राफिक कार्ड आप शायद से आप सभी को पता है, यहाँ पे हमने यूज़ किया है GTX का 1660। यहाँ पे हम लोग TI यूज़ नहीं किया है। TI यूज़ करने से इसका जो प्राइस है, मतलब कि जो बजट है वो थोड़ा सा ऐसा ज़्यादा ही हो जाता था। और GTX 1660 एक काफ़ी अच्छा ग्राफिक कार्ड है, ये एक ऐसा मॉडर्न ग्राफिक कार्ड है, अभी नया नया रिलीज़ हुआ है मार्केट में। और अगर आप इसको AMD के साथ कंपेयर करोगे तो ये वाला जो ग्राफिक कार्ड है वो बेटर है RX 570 से, RX 580 से, और इवन इन सम पॉइंट RX 590 से भी बहुत ही बेटर है। और यहाँ पे ये वाला जो ग्राफिक कार्ड है, ये वाला ग्राफिक कार्ड आपको गेमिंग करा सकता है 1080p में वेरी हाई जो अल्ट्रा प्रीसेट में। अराउंड ये वाला ग्राफिक कार्ड आपको दे देगा 50 to 70 FPS ऑलमोस्ट सारे के सारे गेम्स में, इवन 80-90 FPS तक भी जा सकते हैं कुछ गेम्स में। और मेरे हिसाब से ये वाला ग्राफिक कार्ड जो है एक बजट में काफी अच्छा ग्राफिक कार्ड है। और ये वाला ग्राफिक कार्ड आपको चीपेस्ट मिल सकता है 19,000 रेंज में, जो कि आता है गैलेक्सी की तरफ से या फिर Inno 3D की तरफ से। और जो जोटाक वाला वेरिएंट है वो थोड़ा सा हाई प्राइस है, मतलब कि 20,000 या फिर 29,000 में वो लोग चार्ज करते हैं। तो अगर आप ग्राफिक कार्ड में 1000-2000 रुपये सेव करना चाहते हो तो यहाँ पे मैं कहूँगा कि गैलेक्सी वाला वेरिएंट के साथ जाए, वो भी काफ़ी अच्छा ग्राफिक कार्ड है। उसका जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी मतलब काफ़ी बढ़िया है। और सेम चिप लगा हुआ है गाइस, GTX 1660 वाला चिप लगा हुआ है एनवीडिया का, तो ऑब्वियसली आपका सेम परफॉर्मेंस ही मिलेंगे। अभी फाइनली हम लोग पावर सप्लाई की बात करते हैं। पावर सप्लाई में हमने यहाँ पे चूज़ किया गीगाबाइट का PV500, जो कि एक 500 वाट का पावर सप्लाई है। और एक 500 वाट का पावर सप्लाई जो है ये सारे कंपोनेंट्स को रन करने के लिए एनफ है। और ये वाला पावर सप्लाई आपको मिल सकता है ऑनलाइन में 3100 रुपीज़ में, और अगर आप इसको ऑफलाइन से परचेज करते हो तो यहाँ पे आपको मिल सकता है 3000 रुपीज़ में। काफ़ी अच्छा खासा पावर सप्लाई है। ये आता है 80+ ब्रोंज सर्टिफिकेशन के साथ, मतलब कि ये वाला जो पावर सप्लाई है वो परफॉर्मेंस के साथ साथ बहुत ही पावर एफिशिएंट भी है। अभी लास्टली हम लोग बात करते हैं CPU केस की या फिर कैबिनेट की। तो यहाँ पे हमने चूज़ किया है कॉर्सर का 175R, जो कि फिलहाल के मार्केट में एक बजट रेंज में बहुत ही बेहतरीन केस है, मतलब कि बहुत ही बेहतरीन कैबिनेट है। और मुझे नहीं लगता अभी का मार्केट में आपको 35 की रेंज में इससे बेहतर कोई कैबिनेट मिल सकता है। इस कैबिनेट का लुक जो है काफ़ी बढ़िया है, ये क्लीन डिज़ाइन के साथ आता है। सामने में यहाँ पे आपको शॉट देखने को मिल जाता है, यहाँ पे जो कॉर्सर का लोगो है वो ग्लो करता है RGB में, मतलब कि ये एक RGB केस है, ऑब्वियसली RGB में ग्लो करेगा। और साइड वाला जो ग्लास दिया गया है वो यहाँ पे टेम्पर ग्लास दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको फुल PSU शॉट भी मिल जाता है, तो वो भी काफ़ी अच्छी बात है। आपका जो लुक्स है वो उसको ऐसे इनहांस करेगा और आपका केबल्स को भी टोटली हाइड करेगा। तो आपका जो केबल मैनेजमेंट है वो भी काफ़ी बढ़िया रहेगा इस कैबिनेट के साथ। इसमें आप टोटल 6 फैंस को माउंट कर सकते हो, या फिर अगर आपको 120 mm का रेडिएटर लगाना है या फिर 240 mm का रेडिएटर लगाना है, इवन अगर आपको 360 mm का रेडिएटर लगाना है तो वो भी आप इस कैबिनेट के साथ लगा सकते हो। काफ़ी बढ़िया कैबिनेट है। ये आपको मिल सकता है ऑनलाइन में 3500 के रेंज में, और ऑफलाइन में बार्गेनिंग करोगे तो शायद से आपको 3400 तक का शायद से मैक्सिमम देखने को मिल जाए, तो वो भी एक काफ़ी अच्छी बात है। और गाइज अगर आप 50,000 का पीसी बिल्ड कर रहे हैं और ये सारा जो कंपोनेंट्स मैंने बताया उनको फॉलो करते हो तो आपको डेफिनेटली सारे के सारे गेम्स में 60+ FPS देखने को मिलेगा 1080p में, वेरी हाई टू अल्ट्रा सेटिंग। और अगर आप एक्चुअली में ये वाला पीसी बिल्ड को बनाने वाले हो और मतलब सारे के सारे पार्ट्स को फॉलो करने वाले हो, तो जितना सारे पार्ट्स मैंने इस बिल्ड में बताया वो सारे के सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे, वहाँ से आप डायरेक्टली परचेस कर सकते हो। और अगर आप वहाँ से परचेस करते हो थोड़ा सा इस चैनल को सपोर्ट भी मिलेगा, एंड मैं आप लोगों के लिए और भी बेहतरीन जो वीडियोस है वो लेके आता रहूँगा। तो मेक श्योर कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा लें। और अगर आपका कोई क्वेश्चन और क्वेरीज तो कमेंट करना और शेयर करना इस वीडियो को, और मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।